कबूतर कैसे बोलता है बेटा? डॉगी कैसे बोलता है? और पिजन क्या बोलते हैं? पीकॉक कैसे बोलता है? हैं? अच्छे से बोलो बेटा, ऐसे सीधा हो। पीकॉक कैसे बोलता है? अच्छा, कैट कैसे बोलता है? कैट। गोट कैसे बोलता है? और काऊ कैसे बोलता है? और गोट कैसे बोलता है? और पिजन कैसे बोलता है? पिजन। कबूतर कैसे बोलता है?